ये रियल गोल्ड है? दिस इज यस, यू कैन फील द वेट ना? इट इज, कित क्या वजन है इसका? इसका ऑलमोस्ट लाइक 250 ग्राम्स ऑफ गोल्ड इज इन दिस फोन. वाओ. एंड या दिस वाज अ कस्टम मेड. दिस इज अ वेरी दुबई थिंग टू डू बट. Hello from the city of gold, where everyone likes everything big and bold. I am Kamya Jani, exploring Dubai, but how about I do this with a social media celebrity? From reviewing tech products to talking about his life, ये एक ऐसे गुरुजी है जिन्हें YouTube पर सब पसंद करते हैं. Let's go and meet technical गुरुजी Gaurav Chaudhary. हेलो गौरव, सो नाइस टू मीट यू. जब से मैं आई हूँ दुबई में, हमारे सारे सब्सक्राइबर्स रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि प्लीज जाकर आप गौरव से मिलिए. सो फाइनली आई एम हियर, थैंक यू वेरी मच. आपको दुबई आए अब 10 साल हो गए, इंडिया याद आता है आपको? इंडिया बहुत याद आता है, क्योंकि हर हफ्ते इंडिया पहुंच जाता हूँ. Oh really? You keep shuttling between these cities. Actually, मैं इससे कई बार joke करता हूँ कि जितना टाइम में लोग दिल्ली से गुड़गांव जाते हैं, उससे कम टाइम में मैं दिल्ली दुबई कर सकता हूँ. पर हम सब इंडिया से आपकी गाड़ियाँ और आपके टेक प्रोडक्ट्स, आपके मोबाइल देखकर बड़ा खुश होते हैं. सो आई एम वेरी इम्प्रेस्ड. मैं आई हूँ यहाँ पे और बहुत सारी फैंसी कार्स हैं यहाँ पर, तो सबसे पहले तो मैं आपको ये पूछना चाहूंगी, ये सारे पैसे आपने YouTube से कमाए हैं? अरे माफ करो, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं. I still remember, you know, one of my most viewed videos on YouTube. It is about this, you know, fact that I got this car. It was an Audi A6. It was in 2017. Okay. मैं इंडिया में था 2 महीने के लिए. I came back again, a gift from my brother. So I love your brother. So I posted this you know, picture on Instagram that got a huge white surprise. Yeah. And then people were like, okay, this is from YouTube and all. And then I had to make a video to explain that YouTube se kitna milta hai, kya possible hai, kya possible nahi hai. So of course not from YouTube, yaar. Nahi, bilkul bhi nahi. Okay. Yeah. But aap YouTube ke alawa, do you have any other business? Yeah. Aap se bhi? No. Haan. So I have my businesses going on. YouTube, okay. I started as a hobby after my college. And okay. I mean, wo hobby abhi hote hote kaafi badi hobby ho gayi hai. But yeah, I mean, I'm still loving it. Okay. Please take me through your cars. कौन सी cars हैं यहाँ पे? And I can see सबके numbers same हैं बिल्कुल. Yeah, so I have like, this is not the complete collection. कुछ अभी missing है यहाँ पे. अच्छा. मैं कभी joke करता हूँ कि दुबई में अगर आपको कभी भी शेखजायद रोड पे गाड़ी दिखे जिसका number 9789 हो, तो अंदर शायद मेरे होने के chances ज़्यादा है उसमें. पर सारी गाड़ियों के number same हैं बिल्कुल. I mean, I believe in consistency, so this is one part of it. So this is McLaren GT. Okay. And I got it as a birthday present. Okay. और एक्चुअली इसी साल मुझे मिला है ये, मेरे 30th बर्थडे पे. दिस वाज जस्ट लॉन्च्ड और मैं इतना, मेरा मूड था कि मेरे को बस कार चाहिए चाहिए चाहिए, बट ऐसा था कि अभी कभी लेनी ही है. एंड ऑल ऑफ अ सडन मेरे को बर्थडे मालूम चलता है कि मैं ब्रदर गॉट दिस कार फॉर मी. माय गॉड, कैन आई टाई राखी टू योर ब्रदर? ही इज अ रियली स्वीट ब्रदर. ऑफ कोर्स ही इज, ऑफ कोर्स ही इज. So then this is the Rolls Royce. I mean, blue is my favorite color, by the way. Okay. I mean, today I'm not wearing blue, but yeah, blue is my favorite. So I got this car. I mean, its interior is pure blue. Hai. And I got this last year. Okay. Then we have the iconic G-Wagon. This is the BMW that I got from my mother. It was in 2018. Main bhool raha hun, but yeah. So this was it. Okay. And then I have my own car which is out for service, which is a Porsche Panamera, which I drive on a daily basis, which my like my daily driver. हाँ. And I mean, वो आज like, नहीं है. वो आज नहीं है. Plus there's like multiple others. So basically वो हम कभी और करेंगे. अच्छा. फिलहाल के लिए आते हैं हमको इनमें से कोई एक को अकड़ बकड़ करके चूज कर लेते हैं जिसमें हम चलते हैं. I love this choice. मुझे इन cars में से अकड़ बकड़ करना है. And I think you know, India में हम Rolls Royce ज़्यादा commonly नहीं देखते हैं. So I think I would love to take a ride on that one. For sure. Love making such choices, you know. Anytime, yeah. एक मिनट, मैं आइकॉनिक डायलॉग बोलूंगी. तो चलिए शुरू करते हैं. चलिए शुरू करते हैं. Before exploring Dubai, let's explore this car. We have a refrigerator. We have this starlight. Why का तो बड़ा simple सा reason है, because of course I have my family here. And it's, you know, because my brother was the first one to move in here. Right. And it makes sense that the family stays together. True. So I mean, I stay here with my entire family. When की कहानी ऐसी है कि I was in India and I was studying, my father met with an accident. So
So he was in coma for some time and then I lost him. So उसके बाद में there was no point of you know us again continuing in India. Mm-hmm. So it was if you say continuously, so 2011 you can count. Mm-hmm. Or I have been coming in and out Dubai तो वो तो बहुत पहले से. So I mean almost 10 साल मैंने पूरे कर लिए. Oh, अच्छा बहुत ही खूबसूरत जगह है ये. What is it? Where? What? Which place are we so in? So this is Jumeirah Islands. Okay. यहाँ पे 50 ऐसे आइलैंड्स बनाए हुए हैं. These all are artificial islands. बीच में आपको एक लेक दिख रही है. अच्छा. So these are 50 islands. हाँ जी. 48 अलग-अलग क्लस्टर्स हैं. अच्छा. तो उसमें से एक क्लस्टर पे मेरा घर है जहाँ पे अभी आप आए थे. और सामने जो हमको दिख रहा है, which is Jumeirah Lake Towers, JLT. अच्छा एक बात बताइए, यू हैव मूव्ड टू दुबई सिंस गुड 10 इयर्स, पर आज भी आप जब अपने वीडियोस बनाते हैं आप हिंदी का प्रयोग प्रयोग करता हूँ हिंदी का तो कोई खास वजह है? इज देयर अ रीजन व्हाई यू डिसाइडेड टू स्टिक टू दिस लैंग्वेज ओनली? एंड आई अंडरस्टैंड आपकी ऑडियंस भी वहीं से है ज्यादा. सी द थिंग इज इन इंडिया टॉकिंग अबाउट टेक्नोलॉजी ना, इंग्लिश इज कंसीडर्ड दैट एंट्री बैरियर. करेक्ट. बिकॉज लगता है कि यार सी आपको हिस्ट्री पढ़ना है आप हिंदी में पढ़ सकते हो. हाँ जी. आपको कुछ भी पढ़ना है आप हिंदी में पढ़ सकते हो. बट आपको अगर टेक पढ़ना है तो यू हैव टू हैव दिस नॉलेज ऑफ इंग्लिश, विच आई डोंट थिंक इज द राइट केस, शुड नॉट बी द केस आइडियली. बिकॉज आई हैव स्टडीड फ्रॉम बिट्स पिलानी, आई डिड माय मास्टर्स मैकेट्रॉनिक्स. अब मैंने तो मुझे प्रोफेसर्स काफी अच्छे मिले, मैंने अपना थोड़ा बहुत जो वहाँ से सीखा है. हाँ जी. मुझे लगता है कि यार सबका हक है और सब तक ये बात पहुँचनी भी चाहिए. बिल्कुल. तो Hindi is that one language that kind of connects this country because of various reasons, because of Bollywood, you can say at least Hindi samajh mein kafi zyadatar logon ko aati hai. Right. Aur Hindi ke sath mein comfortable bhi hai. To mujhe laga ki yaar agar main videos bana raha hu about technology, if I'm explaining stuff, so why not do it in the language that people understand the most? Correct. This was that because English mein unke paas mein already bahut kuch hai dekhne ko. Why not Hindi? So this is how the Hindi. To isi se aapka idea kaise aaya ki main ye YouTube channel shuru karta hu? You know what kamal? it's a funny story. Maine na YouTube dekhna start kiya tha I think 2006-2007 ke time se. Achha. And main YouTube bahut dekhta tha. Hmm. I have seen you know all of YouTube, सब तरह के चैनल सब कुछ देखते थे. और अब मुझे न नाचना आता है, न गाना आता है, न मुझे कॉमेडी करनी आती है. मतलब वो कोई स्पेशल टैलेंट नहीं है. अब यार लगा कि जब कॉलेज मेरा खत्म हुआ ना, तो उस टाइम पे कि एक नई हॉबी डेवलप की जाए. सो फॉर दैट आई फेल्ट दैट यार YouTube वीडियोस कुड बी अ थिंग. नाउ इफ YouTube वीडियोस, what it could be me talking about something that I can. Yeah. And technology was the field or Hindi wala idea aa gaya. So like eventually this happened. Wonderful, and you're doing so well. But Dubai aapko zyada pasand aata hai ab ya India zyada pasand aata hai? Nahi, see the thing is dekho jab ghar ki char diwari ke andar hum baat karte hai na, so doesn't matter ki wo Dubai hai ya wo India hai ya wo Mangal Grah hai, घर आपको अच्छा ही लगेगा. तो ये तो एक बात है. दूसरी बात ये है कि मुझे इंडिया इतना पसंद आता है कि एमिरेट्स की मॉर्निंग फ्लाइट EK 510 जिसमें मैं जाता हूँ, वापसी वाली फ्लाइट EK 513 जिसमें मैं आता हूँ, सीट नंबर 1A इज फिक्स्ड फॉर मिस्टर गौरव चौधरी एट मोस्ट टाइम्स. आपके सारी एयर होस्टेसेस जानती हैं आप? नॉट सारी बट यार क्वाइट अ फ्यू. कोई पसंद आई आपको उनमें से? नहीं. अच्छा, मेरे को पता था ये सवाल आने वाला. अगर आप गूगल पे सर्च करते हैं ना, तो ये चीज आपको डेफिनेटली top 3, top 4 के अंदर मिल जाएगा. नहीं यार, बट ऐसा कुछ भी प्लान नहीं है. एंड मैं वही बोलता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल वी टॉक अबाउट स्मार्टफोन्स ना, तो टॉक अबाउट के नया आईफोन आने वाला है. हाँ. तो वी से कि अच्छा ये फोन अभी लीक हो गया है या ये फोन ऐसा यहाँ से ना, दीज आर द रिपोर्ट्स र्यूमर्स एंड ऑल. तो जब लोग मुझसे इस बारे पूछते हैं, मैं बोलता हूँ कि कुछ लीक नहीं है, कुछ रिपोर्ट नहीं है, कुछ र्यूमर्स नहीं है, कुछ भी नहीं है. एज ऑफ नाउ इट्स ऑल यू नो अननोन. जब होगा तो मैं खुद से बता दूंगा. स्मार्टफोन की बात की आपने, आपकी फैंसी कार्स तो है, बट आई सीइंग आपके पास एक बहुत ही खूबसूरत सा फोन भी है. शुमी, वाओ, सी आई एम टेलिंग, दुबई एवरीबॉडी यू नो लव्स, वैसे जैसे सिटी ऑफ गोल्ड कहते हैं. yeah. और यहाँ पे सबको ही सब कुछ बिग बोल्ड गोल्ड सब ऐसा ही पसंद है. एंड योर फोन इज एग्जैक्टली लाइक दैट. ये रियल गोल्ड है? दिस इज, यू कैन फील द वेट ना. इट इज, क्या वजन है इसका? इसका ऑलमोस्ट लाइक 250 ग्राम्स ऑफ गोल्ड इज इन दिस फोन. वाओ. Yeah, this was a custom made. But this is a very Dubai thing to do, but actually this came in from Russia. Oh, but acha. Yeah, I mean the user is in Dubai, so it makes sense. This is really cool. Yeah. Gift dena hai kisi ko aapko? Nahi. So see, samne jo hum dekh rahe hain, this is Dubai Marina. Wow, और okay. ये दुबई मरीना की, बेसिकली दिस इज कॉल्ड एज द वर्ल्ड्स टॉलेस्ट स्क्वायर किलोमीटर.
अच्छा बेसिकली ये जो इतना डेंस एरिया है जहाँ पे सारी आपको हाई राइज बिल्डिंग्स दिखनी है इफ यू एड अप द हाइट ऑफ ऑल दीज बिल्डिंग्स इट बिकम्स आई मीन द मोस्ट यू नो हाइट इन दिस काइंड ऑफ टाइनी एरिया Right. So this is Dubai Marina and then next we have Dubai Internet City, Dubai Media City जहाँ पे हमारा भी एक ऑफिस है in Concord Tower and I have just got a space here. This is JLT. This is all Jumeirah Lake Towers features are here. So but Dubai just seems like so organized. बिल्कुल you know सब बिल्कुल एक तरीके से. If you want to see the real organization, you know, and if you really want to appreciate Dubai, take a helicopter ride. Take a helicopter ride and then see from the top. Huh. And you'll be mesmerized to see, you know, how exactly the city is functioning. कैसे कैसे signals पे गाड़ियाँ रुक रही हैं, गाड़ियाँ चल रही हैं, bridges, लोग चल रहे हैं, parks, ये वो मतलब ऊपर से देखने से लगता है कि यार, I mean, what magic is happening. Yeah, that's true. But the real magic happens in India. अच्छा. India का. मैं यही पूछने वाली थी. India में मैंने एक video देखा था. There was a traffic signal. उसका किसी ने CCTV camera से ऐसे bird's eye view लिया हुआ था. उसपे सब कुछ आ रहा है सब कुछ जा रहा है सब तरफ से आ रहा है सब तरफ से जा रहा है एक स्क्रैच किसको मिल रहा है दैट्स द रियल मैजिक दैट्स ट्रू बाय द वे अभी हम जहां पे चल रहे हैं दिस ऑल यूज्ड टू बी वाटर दिस इज पाम जुमेरा एंड यहां से अभी 5 किलोमीटर की डेप्थ तक वी विल गो टिल द एंड द टिप वेयर द अटलांटिस होटल इज वहां से विल टेक अ लेफ्ट टू जबील सराय एंड दिस ऑल यूज्ड टू बी वाटर आई मीन राइट और वहाँ जबील सराय में हमारे लिए एक बहुत ही स्पेशल चीज वेट कर रही है That was a fun ride in Rolls-Royce. Dubai suddenly looked a lot more pretty in this car. फॉरगेट कि हम रोल्स-रॉयस में आए हैं असली मजा काली पीली टैक्सी में आता है क्योंकि जब तक मीटर डाउन ना हो हाँ जी. तब तक दिस डोंट फन या बिल्कुल इतनी भारी है शायद need two people to carry it oh my god all the colors okay so we have this amazing shehnshahi thali live life king size when in dubai to kuch technical review karte hain is thali ka duniya gol hai ji table bhi gol hai thali bhi gol hai aur yahan pe bahut sare humko gol gol balls dikh rahe hain jahan pe kuch to items bhi infact gol gol hai aur mera jo favorite isme gol item hai wo hai ye रसमलाई गुलाब जामुन अच्छा गुलाब जामुन भी गोल है हां बिल्कुल वैसे जस्ट फॉर योर इंफॉर्मेशन द वेट इज अबाउट 13 एंड अ हाफ किलोस इट हैज मोर देन 40 डिशेस और काफी देसी खाना है सो गौरव दुबई में रहकर भी आप दिल से देसी ही हैं एंड यू लव इंडियन फूड इज इट दाल पनीर नो छोले चने भिंडी असली मजा तो इसी में ही है ना बिल्कुल प्लस गुलाब जामुन मिल जाए तो बोनस है मैंने नो टू एंड इट ऑल हां जी और उसके साथ में आई विल आस्क फॉर वनीला आइसक्रीम आपने की मैं हुआ ये की टिल कॉलेज आई वाज वेरी एथलेटिक बट उसके बाद में बिकॉज द लाइफस्टाइल चेंज्ड द यू नो importance of fitness was somewhere not really highlighted correct wo kahin na kahin sleep patterns change ho rahe hain travel bilkul itna ho raha hai khane peene kuch bhi kha raha hu main kai baar kuch nahi bhi kha raha hu in fact even that's bad true to wo karte karte the weight started gaining and I never realized ki okay I am you know gaining so much of weight haan ji and the time I struck 100 kilos I'm like bro this is actually 100 now no and then eventually went till 105 I was like
अब तो कुछ करना ही पड़ेगा वरना आई मीन बेटर कि अभी समय का सही सदुपयोग करते हैं और कम कर दें. तो आई कॉल दिस ट्रेनर ऑफ माइन रियाज भाई, एंड रियाज भाई ने मेरे को 8 अंगूर खिलाए रात को डिनर में और 20-20 किलोमीटर चलाया और बहुत सारा वर्कआउट करवाया. एंड रिजल्ट ऑफ इट इज केम इन. वाओ, यूज्ड टू वॉक लाइक 3 आवर्स एवरी डे. और अपने दो वीडियोस भी बनाते थे और 3 घंटे वॉक भी करते थे. वो 3 घंटे वॉक पे ना मैं सिर्फ और सिर्फ फोन पे बात करता था. तो आई यूज्ड टू मैनेज ऑल माय वर्क ड्यूरिंग दैट यू नो वॉक सेशन. तो वो मेरे लिए काफी अच्छा होता था उस टाइम. तो आज हम आपको 8 अंगूर नहीं, आज तो हमारे आपके लिए 40 डिशेस लाए हैं. तो शुरू करने के लिए आपको कुछ बोलना पड़ेगा. आई जस्ट से चलिए अब टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, बस शुरू कर देते हैं. बिल्कुल. I also saw your show You versus YouTube. Tell us about that. हाँ, बहुत पसंद आया. काफी general knowledge मिला उससे. The concept of You versus YouTube was to play, learn and earn. I mean, you play that game, you learn something and then you earn something. So this was the idea behind that. And I mean, the day I got to know, but I was like, game on. I mean, I'm in. You know. Is there another season that's going to come? I YouTube team agar dekh rahe ho to bhai dekho demand bahut hai market mein to I mean yeah why not. Absolutely. So baatein to dheer sari kar li humne, ab hum ek game khelenge. What is the first thing you notice about anyone you meet for the first time? Matlab maine unse baat kar li hai ya fir baat nahi kari abhi tak? Nahi kari, sirf dekha hai. Aapne sirf dekha hai. Maybe I'll see the expressions, I'll see how they are reacting to things. I'll notice like maybe their hand movements, their kind of you know reactions, their face expressions and all these things. One thing that the world doesn't know about you. वो ये कि इंटरनेट पर उन्हें जो कुछ भी पढ़ा है वो पूरे तरीके से सच नहीं है जिसको वो सच मान के बैठे हैं. तो उनमें से कोई एक चीज ऐसी जो आज आप क्लैरिफाई करना चाहेंगे? बहुत सारी. I mean, see, भरोसा करना है तो ऐसे वीडियोस पे करो जहाँ पे मैं खुद कुछ जवाब दे रहा हूँ. डोंट जस्ट गो बाय एनी आर्टिकल और एनी गूगल सर्च, यू नो यू माइट गेट. आई मीन दिस इज अ गुड इनसाइट, यू नो. एब्सोल्युटली. ये कोई नहीं बताने वाला है, ये मैं बता रहा हूँ. ओके. One thing you could change about yourself. ऐसा कुछ specific तो नहीं बोलूँगा, but अगर मैं थोड़ा सा अपने time को और better manage कर पाऊँ ना, तो मजा आ जाएगा. मतलब अभी कर लेता हूँ, but still थोड़ा सा और मतलब हल्का सा और improve कर लूँगा time management. अच्छा, ठीक है. Did you always want to be famous? Not really, to be honest. No? फेमस नहीं बनना था मुझे. आप इसके पीछे एक फन फैक्ट है कि इसको डील मतलब कैन आई एक्सप्लेन? हां, ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स, प्लीज. मैं जब बचपन में था, आई थिंक 3rd 4th सेमेस्टर अराउंड ना, तो एट टाइम्स आई यूज्ड टू गो टू माय डैड्स ऑफिस विद हिम. जब मेरे स्कूल की छुट्टी है और उनका ऑफिस का ऑफ नहीं है, तो आई यूज्ड टू लाइक मेरे को प्लीज साथ जाना है. तो ऑफिस में माय आइडेंटिटी वाज साहब का बेटा. आई वुड रोम अराउंड एज अ किड, आई वुड डू एनीथिंग, नोबडी वुड इंटरप्ट, एवरीवन वुड से आई एम साहब का बेटा. एंड आई वुड थिंक यार मेरी अपने की पहचान है ही नहीं. I mean, किसी को नहीं पता कि मैं कौन हूँ. सबको लगता है कि मैं तो साहब का मतलब people know me because of my dad. Right. So I wanted at that time that when I grow up, there should be a time when people should recognize by parents because of me. Right. तो उनको बोलना चाहिए कि ये उसके father है, ये उसकी mother है. तो I mean, this is what I wanted to do. True. What exactly वो नहीं पता मुझे यार. This is yeah. But today I'm sure your mom is really proud of you, even your all of your family. Yeah. What do you think has been your greatest achievement till date? That I have been able to follow my ethics. Even today, I mean, there are at times, you know, when you lose track, but I'm glad that aaj tak bhi I'm somehow able to maintain that. Matlab, main agar apne aap ko self-analyze karu, still I would say that I have been this good guy. Ye, I think, achievement. Yeah, yeah, of course. Okay, first thing that comes to your mind when I say the following. Marriage. बहुत टाइम है. Competition. खुद से कर लो. Money. जरूरी है बट सबसे ज्यादा नहीं. Love. बहुत जरूरी है. प्यार से, पैसे से भी ज्यादा. पैसे से भी ज्यादा. Can drive anything यार. I mean it is required. Yeah. Technology. Necessary evil. Necessary evil. Wow, that's interesting. Okay, now we are going to play a game, this or that. आपको इन दोनों में से कोई एक choose करना है, ठीक है? इसमें please मेरे को fix में मत डाल देना आप. मैं भी मेरा खाने का mood सारा जो है वो भी flow बिगड़ जाएगा. नहीं नहीं, don't worry. मैं easy questions ही पूछूंगी आपको. Being famous or being super rich? Being famous, because famous होऊंगा तो रिश्तों में बन जाऊंगा. अच्छा. Okay, cars or gadgets?
cars with gadgets. Like a self-driving car, you know. Mobile or laptop? अगर सिर्फ एक ही चूज करना है फॉरएवर के लिए मोबाइल मोबाइल इंग्लिश और हिंदी हिंदी दुबई और इंडिया दुबई से इंडिया वाली फ्लाइट बट वैसे ऑफ कोर्स इंडिया अजमेर और बीकानेर अजमेर फेवरेट यूट्यूबर इसका आंसर देना होगा गौरव चौधरी कम ऑन नोबडी कैन हेट मी नाउ नोबडी कैन हेट मी अच्छा फेवरेट कार फेवरेट 3 AM मील अभी तो कोई मील नहीं है यार अभी तो पाप लगेगा अगर मैं बोलूंगा ना सुबह उठ के खाना खा रहा है मुझे बट वैसे तो 3 बजे का टाइम होता है जिस टाइम पे आप सब कुछ चिप्स ही खाते हो आप उस टाइम पे फ्राइज खाते हो आप उस टाइम पे जो चीजें आपके लिए अच्छी नहीं होती है वो सब कुछ खाते हो और वो सब आपको अच्छा भी लगता है तो यूज्ड टू बी दैट बट अभी नहीं है ओके यू ट्रैवल्ड अ लॉट बट आपकी सबसे फेवरेट ट्रैवल डेस्टिनेशन कौन सी है न्यूयॉर्क आई वुड से लंदन इट इज न्यूजीलैंड इज अगेन गुड इंडिया में कोई फेवरेट जगह है आपकी? इंडिया में ना मुझे जाना है एक जगह पे मैं सर्च कर रहा था कूर्ग एक जगह है साउथ में कूर्ग में या कूर्ग में देयर इज दिस रिसोर्ट जहाँ पे ट्री हाउसेज हैं एंड वहाँ पे देयर इज नो मोबाइल नेटवर्क इट जस्ट द वाईफाई दैट दे हैव अदरवाइज देयर इज नो मेरे को वहाँ जाना है इन द मिडल ऑफ द जंगल जहाँ पे मैंने उसकी फोटोज देखी थी बालकनी से आई मीन The jungle is coming into your room, let's say. I mean, it is those tree houses. So I have to go there. I mean, Kurg is one place that I have. It's on your bucket list. Yeah. So Gaurav, lovely chatting with you. बहुत मजा आया आपसे बातें करकर. But अब ये हमारा session खत्म नहीं हुआ है. We have to finish this thali. I hope you guys enjoyed watching this video. Remember to like, share, and subscribe to Curly Tales UAE. Until then, it's me, Kamya Jani, with Gaurav Chaudhary, signing off. Thank you. Thank you.